हाय मित्रांनो नमस्कार कसे आत बरे ना बरेच रामस्थ खुश राहा तर मित्रांनो मी सुनील लाडके पालघर संस्कृती या चॅनल तुम्हाला सर्वांचे एका नवीन व्हिडिओमध्ये मनापूर्वक स्वागत आहे तर मित्रांनो व्हिडिओ असा आहे की आपले पालघर जिल्ह्यामधला मोखाडा ह्या भागाचा हा व्हिडिओ आहे मित्रांनो पाणीटंचाईवरती तर हा फेमस यूट्यूब आहे यूट्यूब स्टार आपल्या दिल्लीमधला तर त्यांनी आपल्या पालघर जिल्ह्यामध्ये मोखाड या तालुक्यामध्ये एक रस्त्याला जाताना एका विहिरीवरती भेट दिली तर त्या ठिकाणाच्या मित्रांनो त्यांनी आपल्या भागाची जी पाण्याची टंचाई आहे ना ते बघितलं तर खूप सारा हा व्हिडिओ व्हायरल झाला आहे म्हणजे दोन तीन दिवसामध्ये तरी मित्रांनो तेवीस ते चोवीस मिलियनवर हा व्हिडिओ गेला आहे तर अशाच सोयीसुविधा आपल्याला मित्रांनो पाहिजेत आहेत आणि पाहिजेत होते तरी पण आपला महाराष्ट्र खूप म्हणजे मागासलेला असा आहे आणि पालघर जिल्हा तर मित्रांनो खूपच मागासलेला आहे आपला हा पालघर जिल्हा हा आदिवासींचा जिल्हा म्हणून घोषित केला तरी मित्रांनो इकडे आपल्याकडे काय कोणी एवढं लक्ष देत नाही तर मित्रांनो मोखाडा विक्रमगड वाडा आपला डहाणू तालुक्याचा पण मित्रांनो जो आमचा भाग आहे ना जे आमच्या इकडचा जो खा खाल्ला पटा इकडे पण मित्रांनो पाण्याची तर खूपच टंचाई आहे तर मित्रांनो असं एक हा व्हिडिओ आहे तर तुम्हाला आज मी तो व्हिडिओ आपल्या चॅनलवरती दाखवणार आहे म्हणजे कसं आहे तो तर मित्रांनो तुम्ही बघा आणि आवडला ना तर जास्तीत जास्त शेअर करा म्हणजे असेच आपले जे पाण्याची टंचाई कुठ कुठ आहे ना ते मित्रांनो आपण कमेंट करून पण सांगा म्हणजे आपण पण मित्रांनो काहीतरी करण्याचं एक ध्येय ठेवू पण मित्रांनो आपलं काही सबस्क्राईब एकदम कमी असल्याने आपल्याला तेवढं करता येत नाही तरी पण मित्रांनो एक समाजसेवा तर करावं लागेलच सर्वांनाच कारण आपण जे मंत्री निवडून देतो किंवा आपल्याकडले काही सरकारी कर्मचारी असतात मित्रा ना मित्रांनो ते पण आपल्याकडे एवढं काळजीपूर्वक लक्ष देत नाही मित्रांनो ना आता काही ठिकाणं जे बोरिंग पण बिघडलेले असतील जे बोरवेल असतात ते आणि पाण्याला पण पाण्याची म्हणजे जी विहिरीची पातली आहे ना ती एकदम खाल गेलेली असेल तर मित्रांनो असे या टायमाला आता आपल्याकडे पाण्याची काहीतरी नवीन नवीन मिशन म्हणजे राबवले पाहिजेत ह्या दोन महिन्यामध्ये तरी मित्रांनो खूपच बिकट परिस्थिती असते तरी हीच ह्या व्हिडिओमध्ये दाखवले आहे तर तुम्हाला हा व्हिडिओ चांगलाच समजेलच आणि मित्रांनो समजलं ना तर जास्तीत जास्त फॉरवर्ड करा है मित्रों अपने चैनल सब्सक्राइब करूँ ठेवा मजे अपन पे नवीन नवीन वीडियो घेत यू मजे अपने पालघर जि हा वीडियो है तर चला दाख तो। यहाँ से पानी निकाल रहे यहाँ पे पानी नहीं है देखो बहुत तकलीफ है भाई इसके अंदर पानी तो है नहीं अब निकाल क्या रहे हो अच्छा पानी है हाँ तुम्हें काटता क्या है ऐसा विचार पानी ना है तो करू दुखा। दुखा क्या करूं क्या बोल रहे पानी नहीं है तो क्या करूं मैं तो थोड़ा थोड़ा करूं काटता क्या तुम्हें थोड़ा करूं कितना कितना पानी निकलता दिखाना है एक बार कितनी पानी तो निकलता एक निकलता है थोड़ा ही पानी निकलता है देखो इतना ही पानी पानी का क्वालिटी दिखाओ ये देखो पानी का क्वालिटी है ये पानी पीने वाले पीने वाले ये पानी पिये पियोगे इस पानी का दिखाना रहा इस पानी को पिएंगे आप सच बोल रहे हैं हाँ ये पीने का ही पानी है ये सच बात है पीने का पानी पानी है हमें इससे तो कोई हाथ भी धोए तो तो उनका वही तकलीफ है यहाँ पे पानी जाता जितना पानी ये निकालते है उतना ही पानी लेके जाते और यही पानी को पीते कोई भी इस पानी को कैसे पी सकता है भाई मजबूरी है क्या करे यहाँ के कोई लोग भी ध्यान नहीं देते इनके ऊपर ये लोग सुबह सुबह चार बजे आके पानी निकालते है दूर दो दो एक एक किलोमीटर दूर से आते पानी निकालने के लिए एक गांव ने छः सात गांव है जो यहाँ पे पानी निकालने को आते हैं हमारा इंडिया इतना डेवलप हो रहा है यहाँ पे पानी नहीं पीने के लिए मेरे को तो नहीं लगता डेवलप हो रहा है डेवलप होता देखा तो, देखा तो ऐसे देखा किसान लोग इतने टाइम तक खड़े नहीं रहते इतना पानी नहीं निकालते इनके पैर पर पे चप्पल निकल है किसके भी इतने धूप में क्या चालीस डिग्री धूप है चप्पल दिख रहा है ये पानी तक नहीं है ये मट्टी का पानी पी रहे सोचो बस राउंड पानी का नहीं था बोल रहे खड़े होके पानी निकालना पड़ता है पानी नहीं तो क्या करे धूल से चल के आना पड़ता है रात ना दिवस पानी बाया रहता। तब रात सुबह इधर औरत लोग आती है पानी निकालते भले सुबह का चार बजने दो कि दोपहर का बारह बजने दो नहीं। पहले पानी पियो पानी पिया तुम्हें हाँ पानी पियो पहले साफ पानी ये ये भी पानी पीने का है कोई पी सकते है पानी को नहीं भाई देखो ना कितना गंदा है ये साफ पानी है ऐसा पानी पीना होता है ऐसा पानी रहता तो कहाँ पीता हूँ बोल रहे, रहे थोड़ी तो पानी पीते करो नहीं हैं क्या करेगी पानी से नहीं ऐसी पानी नहीं है तो पीना ही पड़ेगा ये चीज़ पानी समस्या कब से हो रही है पानी का प्रॉब्लम कभी पसंद होता है तुम्हारा त्रास कभी पसंद है तो आप सब बहनों के पास में मैं दिल्ली से आया हूँ आप सबकी समस्या सॉल्व करने के की तो आप सब बहनों से मेरा एक वादा है आपके गाँव में पानी पहुँचाऊंगा मैं जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो पहुंचाएंगे जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सबसे मैं की रिक्वेस्ट करूंगा ये पूरा गांव पानी के लिए तरस रहा है इस गांव में बिल्कुल भी पानी नहीं है तो जो भी लोग इस गांव की समस्या दूर करना चाहते हो तो इस वीडियो इतना शेयर कर दो कि कम से कम ये प्राइम मिनिस्टर तक पहुँच जाए और इस गांव पर एक थोड़ा सा ध्यान दे दें और शायद हो सकता है इनको पानी की समस्या दूर हो जाए इतना शेयर कर दो इतना शेयर कर दो ये बहुत बड़ा गांव है कितना बड़ा गांव है ये ये कम से कम पकड़ लो एक डेढ़ हजार लोग रहते हैं यहाँ पे ऐसे चार पांच गांव है जो ये कुएं से पानी निकालते हैं लेकिन देख रहे हो ना आप हाईवे रोड है त्रम्बकेश्वर और मुंबई से कनेक्टेड रोड है तो भी लोगों को दिख रहा नहीं है अभी देखो क्या हालत है पानी का क्वालिटी देखो कैसा है तो प्रेम भाई दिल्ली से आए यहाँ पे मदद करने के लिए बहुत टाइम से लोग मतलब बोलते हैं प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं यहाँ के किसान लोग आत्महत्या करते हैं पूरी दुनिया को पूरे महाराष्ट्र को पता है मैं भी टैंकर लेके आया हूँ साथ में अपने तो हमने दो तीन टैंकर मंगा करके इस को भर देंगे लेकिन मेरे अकेले से कुछ नहीं होगा इस गांव का आप लोग सपोर्ट करोगे तब जाके इस गांव में पानी की समस्या खत्म होगी क्या कह रहे हो आप हे सामान भेटत भेटना है, पानी है हे हमारे को कुछ नहीं मिलता हम खाली पानी ही भरते हमारी तकलीफ इतना ज्यादा है यहाँ पे बता नहीं था हमको कुछ तो भी, भी नहीं, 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 नहीं आता आता इधर पानी था दूसरे काम अभी पानी भरेगे तो काम धंधा कैसे करेगा काम धंधा करेगी तो पानी कौन भरेगा घर पे पानी कौन लाएगा बच्चों को पानी कौन देगा बोलने का मतलब उनका ये है हिंदुस्तान के वो लोग देख रहे हैं जो जिनको दूसरों की तकलीफ समझ नहीं आती है और वही इंसान है इस वीडियो को शेयर करेगा जो दूसरों की तकलीफ समझता है